الله وبركاته محترم ناظرين الكرام تنظيم عاشق علي مصطفى صلى الله عليه وسلم محمود نگر حسن نگر حیدرآباد کی جانب سے آج بروز اتوار بعد نماز ظہر جامع مسجد نورانی محمود نگر حسن نگر میں نیاد شریف محمود سبحانی پیرانی پیر غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ اور جلسہ خراج عقیدت فقیہ الاسلام حضرت العلامہ مولانا مفتی ڈاکٹر سید شاہ قمر پیر قادری شتاری اشرفی الیمنی صاحب قبلہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سابق پرنسپل اسلامیہ عربی ڈگری کالج کرنول اور سرپرست اعلیٰ تنظیمی عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے منعقد کیا گیا تھا جس میں حضرت قبلہ کے دونوں صاحبزادگان اور شہزادگان بالخصوص حضرت مولانا سید شاہ محمد وجیہ الدین قادری مکرم پاشا صاحب قبلہ حضرت مولانا سید شاہ لطیف معیہ الدین قادری مبشر پاشا صاحب قبلہ نے شرکت فرمائی مہمان خصوصی کی حیثیت سے خلیفہ حضرت قمر پیر قادری علیہ الرحمہ خطیب اہل سنت مولانا مفتی محمد نعیم الدین نعیمی صاحب قبلہ نے اس جلسے سے حضرت قبلہ کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا اور حضرت قبلہ کے حیات و خدمات پر تفصیلی طور پر روشنی ڈالی. علاوہ ازیں حضرت قبلہ کے ہمشیر زادہ حضرت مولانا پروفیسر سید شاہ ڈاکٹر جمع اللہ حسینی بخاری صاحب قبلہ وائس پرنسپل نظامیہ طبی کالج چار مینار حیدرآباد نے خاص طور پر حضرت قبلہ کے معمولات اور آپ کی تربیت کے انداز پر آپ کے عمل سے متعلق آپ کے علم سے متعلق ماشاءاللہ سے تفصیلی طور پر سامعین کو شرکا کو واقف کروایا. علاوہ ازیں پروفیسر ڈاکٹر سید عبدالرب آدم قادری نقشبندی قادری صاحب پروفیسر لقمان یونانی میڈیکل کالج بیجاپور نے بھی خطاب کیا. مولانا حافظ قاری محمد ندیم ربانی قادری کامل جامع نظامیہ نے پیران پیر غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوان حیات پر خطاب کیا. سامعین کی کثیر تعداد شریک رہی. حضرت قبلہ کے خانوادے کے مختلف شخصیات نے اس میں شرکت فرمائی. جامع مسجد نورانی کے مصلیوں کی بڑی تعداد اور عوام الناس نے اس میں کثیر تعداد پر شرکت فرمائی ہے. اور نگران جلسہ مولانا حافظ قاری سید شاہ رفیق اللہ حسینی بخاری نقشبندی قادری صاحب قبلہ سرپرست تنظیمی عاشقان مصطفیٰ کی خصوصی دعا پر اجلاس اختتام عمل میں آیا اور جس میں ہمارے مہمانوں میں سید شاہ قدرت اللہ قادری صاحب قبلہ کرنول سے خاص طور پر تشریف لائے. اس پروگرام کو انہوں نے کور کیا اور تمام شرکا کے لیے تمام سامعین کے لیے چونکہ نیاد شریف پیرانی پیر کا اہتمام تھا تو تمام حاضرین کے لیے تناول طعام کا انتظام کیا. عوام الناس نے اس سے بھی استفادہ کرتے ہوئے وہ یہاں سے رخصت ہوئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ علیہ وسلم کے زیر اہتمام آج جامع مسجد نورانی حسن نگر میں جلسہ خراج عقیدت پیر طریقت رہبر شریعت فقیہ الاسلام حضرت العلامہ مولانا مفتی ڈاکٹر سید شاہ قمر پیر قادری شتاری اشرفی الیمنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سرپرست اعلیٰ تنظیم عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سابق پرنسپل اسلامیہ عربی ڈگری کالج کرنول اور خلیفہ حضرت سید شاہ مختار اشرف اشرفی الجیلانی سرکار کلام رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ضمن میں آپ اور ہم یہاں پر جمع ہوئے ہیں. میں اس پروگرام کی آغاز کے لیے ہمارے تنظیم کے متحرک ممبر حافظ وقاری محمد محبوب علی صاحب طالب علم نماز میں سید شاہ مشرف پاشا قادری تشریف لائے اور عبدالعطا طالب علم پاشا Thank you.
अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम को आखिरी नबी बना करके भेजा। आपके बाद अब कोई और नबी इस दुनिया में तशरीफ लाने वाले नहीं है। अब दीन के काम को आगे बढ़ाने के लिए अल्लाह जल्ला व आला ने हुजूर के बाद सहाबा ताबईन तबे ताबईन बुजुर्गान दीन और याद शरफ दीन के साथ ये जिम्मेदारी उनको दी है कि वो दीन की इस जो है अहम तरीन जिम्मेदारी को निभाए। जो उस दीन की जिम्मेदारी को निभाने में अल्लाह का जितना करीब होता है अल्लाह उतनी ज्यादा उसे अपनी मारिफत अदा फरमाता है। या यूं कह लिया जाए कि अल्लाह जिनसे जितना काम लेना चाहता है अपनी उतनी मारिफत अदा फरमाता है। अगर ये जुमला कहूँ तो इंतहाई मुनासिब भी होगा कि अल्लाह जिनसे जितना काम लेना होता है अल्लाह अपनी और दीन की उतनी ही मारिफत और समझ अदा फरमाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि अल्लाह जिनके साथ खैर और भलाई का जो है मामला फरमाना चाहता है फक्तह फी दीन दीन में फकीह बना दिया जाता है। यही बात होगी कि शहर कर्नूल से लेकर यहाँ हसन नगर तक और हैदराबाद के तमाम तर इलाकों में हसन बिल्ला हमर बिन खादमी साहब बिल्ला की जिला बाशियाँ अलहमदिल्ला जो है वो तमाम दीन मुतवस्सिलीन के साथ रही। और मैं तो एक जो है बच्चा हूँ और उम्र के हिसाब से यहाँ जितने बड़े बुजुर्ग हजरात बैठे हैं जिन्होंने उनकी ज़िंदगी को देखा यही बात देखी है कि आप रहमतुल्लाह ताला अलैह हमेशा शरीयत के पाबंद रहे, शरीयत के पाबंद रहे, बिलखसूस आपके अंदर सख्ती के साथ शरीयत की पाबंदी हमने लाजमी तौर पर देखी। हमने अपनी ज़िंदगी में देखा अपने पेरोशों को, आज ज़माने में बहुत सारे दीन हैं उनके अपने काम हैं उनके अपने ज़राए हैं उनके अपने वसाइल हैं उनके अपने काम करने का तरीका है। लेकिन मेरे पेरोशन का हमेशा मुर्शिद का हमेशा ये तरीका रहा कि आपने अपने तरीके से ज़्यादा शरीयत के तरीके को खातिर बिठाया। शरीयत जिसकी इजाज़त दिया आपने वो काम किया, शरीयत जिस चीज़ से रोकती रही अल्हम्दुलिल्लाह आप जिस चीज़ से रोकते रहे। आपकी बेबाकी का आलम यह था कि आप कभी भी ये नहीं देखे कि मेरे सामने मेरा बेटा है या मेरा मुरीद है या फिर जमाने के वली का कोई बच्चा है। आपने कभी ये नहीं देखा, हिदायत और रहनुमाई की बात आई तो आपने बर्दस्ता रुका भी है और हिदायत के लिए जो है जुमले में इशारा हुआ है। आपने कहा कि यहाँ ये गलती है यहाँ इस्लाह की ये जरूरत है यहाँ इन एतबार से जो है वो गरीबान की जरूरत है। आपने हर एतबार से अल्हम्दुलिल्लाह शरीयत की पाबंदी की है और पाबंदी करवाई भी है। बोले का सुखान आप अगर मेरे साथ चलते रहेंगे जुमलों पर गौर करते रहेंगे पाबंदी रहेगी ममदूह रहमतुल्लाह ताला अलैह खुद शरीयत पर चलते रहे और दूसरों को चलाते रहे। ये हमारी और आपकी जो है खुश नसीबी है कि हम ऐसे लोगों के साथ जो है मुंसलिक है। मेरे बाबा जान हमेशा हजरत बिल्ला के लिए एक जुमला बोलते थे कि लोग छपना चाहते थे और हजरत छुपना चाहते थे। हजरत खुशबू को छुपाना नहीं पड़ा तो ये मुनासिबत थी। और अजीजा ने गिरा कर सैयदी शेखुल इस्लाम इमाम मोहम्मद अलबाबुल्लाह फारूकी रहमतुल्लाह का हमेशा मुझे रजुल्ला उनके तस्नीफात के तहत याद आता है कि आखिरी दौर में फितने इतने होंगे मुश्किल इतनी होंगी कि आखिरी दौर में अपना ईमान बचा लेना ये सबसे बड़ी जो है वो करा। सैयदी शेखुल इस्लाम ने जो है इमाम मोहम्मद अलबाबुल्लाह फारूकी पाबंदी का मामला उमूमी तौर पर हम और आप एक बात याद रखे मैं अब अपने सिलसिले को विदायत की तरफ में जाओ और औलिया की तरफ में जाओ तो मैं गुफ्तगू कर लूँ कि हम और आप अमूमी तौर पर ये देखते हैं कि आज हमारे पास जो पैमाना हो गया है जितनी बड़ी
बड़ी करामत बयान की जाए उतने बड़ी वली विलायत का तसव्वुर होता है। जितने बड़े जितनी बड़ी करामतों का तस्करा किया जाए उतनी बड़ी विलायत का तसव्वुर हमारे जहनों में आता है। उमूमी तौर पर हवा में चल रहे हैं बड़ी विलायत का तसव्वुर है जी, पानी में चल रहे हैं बड़ी विलायत का तसव्वुर है, मतलब आप मुर्दों को जिंदा कर रहे हैं ये बड़ी विलायत का तसव्वुर है। लेकिन उलमा और सूफिया को जब आप पढ़ेंगे तो उलमा और सूफिया ने एक ही बात जो है तमाम मुसलमानों को बताई है और वो ये है कि वली होने के लिए करामत जरूरी नहीं है, वली होने के लिए इस्तकामत जरूरी है। वली होने के लिए इस्तकामत जरूरी है, करामत की जरूरत नहीं है। मुझे सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बड़े पीर पीराने पीर मुइनुद्दीन शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वो रिवायत याद आई, वो हिकायत मुझे याद आई कि आपके पास जो एक शख्स आया और उसने कुछ दिनों तक आपके पास क़याम किया और क़याम करने के बाद फिर वापस जाने लगा तो शेख मुहतरम ने सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने उनको बुलाया और कहा यह क्या बात है, आए रहे इतने दिन रुके जी, उसके बाद जा रहे हो गए, दुआ भी बयान किया, बोलो ना सुभान अल्लाह। पता क्या चला, अल्लाह के वली वो होते हैं जो जिनकी बारगाह में अल्लाह तबारक व तआला ने उनको यह हक दिया है कि दुनिया भी बयान की जाए और आखिरत भी बयान की जाए। यानी अगर दुनिया की तलब है वो भी बयान की जाए और आखिरत की तलब है वो भी बयान की जाए। दुनिया की तरफ भी मुकम्मल की जाती है और आखिरत की तरफ भी मुकम्मल की जाती है। तो गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला ने पूछा कि आए भी थे जा भी रहे हो, मसला क्या है? वो कहते हैं हजरत बात ऐसी है कि आया आपके पास आपका शोहरा सुन के था, आपका तस्किरा सुन के आपका शोहरा सुन के आया था और शोहरा ये था कि आप बड़े पीर हैं, आपके करामतों पर जरूर बड़ा इंफिरादी मामला आप करामतों में रखते हैं, तो मैं भी ये अपने चश्म से जो है उसकी बीनाई के लिए आया था कि आपसे कोई करामत देखूं तो फिर मैं भी इसका जो है वो तस्करा करूँ। तो गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला संजीदगी से कहते हैं बच्चों को हर मुरीद के लिए ये इंतहाई अहम बात है जो गौसे आज़म ने उस जमाने में बयान करते हैं। कहा बैठो, बैठ गए, बैठने के बाद कहा ठीक है, हवाओं का मसला, पानी का मसला, चलना उड़ना फिरना अपनी जगह है दोस्त है, लेकिन आप मुझे ये बताओ कि क्या आपने मेरी कोई फर्ज नमाज तर्क होते देखी? कहा नहीं। कहा नहीं। कहा कोई वाजिब नहीं, सुन्नत नहीं, मुस्तहब नहीं। बस आज़म रज़ी अल्लाह ताला बात होती है तो पहले ही उसके अंदर के लिए सारा जो सामने आता है।
कभी तारीख के जमाने में हम देखते थे कि एलएनएस वगैरह बात सहिष्णुता के खिलाफ कुछ बातें करते थे, कभी शबे बरात शबे मेराज या शबे कदर के बारे में कुछ गैर जरूर बातें होती, तो उसका रद्द करने के लिए सबसे पहले हजरत दसों साल वो रद्द करते थे कि बार-बार किताबों किताबों से मुताला करके वो उसके मामला खड़ा बनाकर हर जगह दसों उसको रद्द करने के लिए तकानी वगैरह दसों करते थे। और कौम मुस्लिम की तारीख से भी हजरत दसों बहुत ही हिम्मत थी कि कहीं उनसे हादसा वगैरह होते कहीं वो कहीं मुकाम पर पहुँचा कर फौरी तौर पर दुआएं वगैरह का इंतजाम करना असल में दुआएं करना करना बहुत है दसों ये कारनाम उन्होंने दसों ये करना। अब 35 साल हजरत दावत अलैहि सलाम में आपने खिलाफत अंजाम दी बिना किसी मौके से की। 35 साल कोई मामले बात नहीं होती, 35 साल में देखा है बारिश हो सर्दी हो गर्मी हो कोई भी चाहे कुछ भी होता है वक्त नमाज का वक्त होता है तो बराबर पाबंदी वक्त पर हजरत से पहुंच जाते थे। तो हमने अपने बुजुर्गों से भी सुना है कि ला हयात की जो सो नमाज का हर नमाज की वजू की बात है तहज्जुद की नमाज में खजा नहीं मिलती हजरत की, तो इसके ऊपर जो सो शायर करता है कि मत सहल हमें जाना हो फिरता है हर बसों तब खाक के पर्दे से ऐसे इंसान करते हैं। तो मेरा मैं अपनी बात को खत्म करते हुए एक शेर पर बात खत्म करता हूं। होगा किसी फलक पे वो खबर जलवा कर थोड़ा सा तरलीम के साथ कह रहा हूं, होगा किसी फलक पे वो खबर जलवा कर कहते हैं कि खबर डूबता नहीं है। तो मेरा इसी बात की बात को खत्म करता हूं। I'm
दो चीज
इंतकाल होता है, कोई जायका चख लेता है मौत का, तो उसकी रूह नहीं मरती, उसका जिस्म मरता है। आप देखेंगे, आप समझ सकते हैं, जब आप ये कहते हैं कि जब फलां साहब का इंतकाल हो गया तो आप क्या करते हैं, उनके जिस्म को लाते हैं, आप जिस्म को नहलाते हैं, आप जिस्म का दम की नमाज जनाजा पढ़ते हैं, आप जिस्म को दफनाते हैं, लेकिन रूह क्या आप यह समझते हैं कि रूह खत्म हो गई? नहीं, रूह खत्म नहीं हुई, रूह को लिया गया और जहां जिसका मुकाम है वहां पर उसको पहुंचाया गया, जिसका जिस तरीके से मुकाम है, जिसका जो मुकाम है उसकी रूह को वहां पर पहुंचा गया। और बात है कि जिस्म को हम शायद कहीं और पहुंचा देते हैं, लेकिन रूह अपनी जगह पर रहती है जहां पर उसको रहना चाहिए। तो जो है इंसान का जिस्म मरता है, रूह नहीं मरती। बोलने का मकसद क्या है कि जब तक इंसान रूह के साथ हो तो ये इंसान रहता है और ये मुखैयत रहता है, और जब रूह आजाद हो जाती है तो हर जगह पर रहता है। तो मेरा कहने का मकसद यह है कि इस ताजियती जलसे में जब भी आप वहां पर होते थे बराबर आप जो है नमाज के
मामला यह था कि जैसे ही आप जब मस्जिद में जाए लोग अगर आते खत्म हो टाइम खेल नहीं पाते, एक बजे घर कॉलेज से आते वजू बना के इसके बाद आपका घर सिर्फ 10 मिनट का खाने का होगा, 10 मिनट का खाने का होगा, एक मस्जिद आप जाए खाना खत्म कर देते लोहर का, उसके बाद खाने के बाद रही है, उसके बाद क्या सुनते पहले घर में सुनत पढ़ते थे जोर की सुनत घर में सुनत पढ़ के आप जो मस्जिद को दिए तशरीफ लाते और उसके बाद जो जोर के बाद जो फिर फौरन जाकर फिर काले सुबह बजे वहां पर चले जाते। तो ये मामला पूरी जिंदगी में रहा। और एक बात मैं आपको कहूंगा, आपने उलमा को बहुत से देखे, मैं भी जहर जाकर के सामने से ताल्लुक रखता हूं, मैंने भी काम किया है, मैंने बहुत से आलिमों को देखा है, लेकिन मेरे मतलब ये नहीं कि जब वो मेरे मामू थे, मैं ऐसे शख्सियत को रही आप कहीं भी एक मुझे एक मिसाल बताइए कि मेरे मामू ने कभी होटल में चाय पिया, आप एक मिसाल बता दो पूरी जिंदगी में, ये चैलेंज है मेरा। आप कभी भी उनको ये नहीं कह सकते कि फला होटल में मैं उन्होंने यहाँ पर चाय पिया, कभी भी हो बाहर के होटल से ना चाय पीते थे ना कभी जो है बाहर की चीज सब खाते घर का ही सब। और कभी भी जब मैंने अपनी आंखों से देखा है चाहे कुछ भी हो जाए बैठ कर ही पीते थे, बैठ कर ही खाते, यानी शरीयत के इतने पाबंद मैं कहीं नहीं कह सकता। हमारे पास जब फंक्शन होते शादियां वगैरह होते तो जब पहले ही जब अलग से कमरा उनको अलग रख दिया जाता था कि भाई यहाँ आते ही जब भी उसके बाद क्योंकि हम कुछ है उपन्यास में रहता, तो ये आलम था। और एक मतबा का जिक्र है कि जब आप कलकत्ता से हैदराबाद तशरीफ ला गए तो जब मगरिब का वक्त हो रहा था आप जलसला में ठहरे बस को रुका दिया, आपने जो है ड्राइवर को रिक्वेस्ट करके दो मिनट में जो है नमाज पढ़ा दिया, आप जो है मस्जिद में गए क्योंकि बैठे चले गए बस स्टैंड के बाजू ही मस्जिद है वहां पर जाकर आप नमाज पढ़ करा दिया। तो ये मुहाम कर ये क्या है अल्लाह अंत वो तो यानी मौत आने से पहले मर जाना। और आपको मालूम है ये जिंदगी क्या है, अगर आप कुरान की तफसीर को पढ़ेंगे तो कुरान ने सबसे पहले मौत का जिक्र है उसके बाद हयात का जिक्र, पहले मौत को पैदा किया गया। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि पहले जिंदगी को नहीं हयात को नहीं पैदा करना अल्लाह तबारक व तआला ने पहले मौत को पैदा करना है। ये जिंदगी क्या है, ये कुछ भी नहीं है। और ये इन जलसों का मकसद इसका जो है यकीन सवाब हमारे हफीजुल्लाह साहब को भी जाएगा क्योंकि ग्यारहवीं की महफिल भी है और ताजियत की जलसा भी है। और ताजियत का मकसद यह होता है फिखा में तो जो ताजियत ये लिखी गई है कि 3 दिन के अंदर आप जो ताजियत करना चाहिए, लेकिन ये ताजियत जो है ना ये हमारे फायदे के लिए इन द जिक्र सौल यकीन तनजुल रहमा, जहां पर सौल यकीन का जिक्र होता है। और ये साले की तौर पर अगर हमने भी साले नहीं तो और कौन साले है, यही इनकी जो महफिल में बैठना इनका जिक्र करना ही यहां पर हमारे ऊपर हम पर रहमत नाजिल हो गई, ये हमारा यकीन है क्योंकि सरकार का इशाद है जिंदा जिक्र सवाले में। तो बहरहाल मैं अपनी बात को यहीं पर खत्म कर देंगे, आपको ये बताना चाहता हूं कि आपने कभी भी चाहे हमारे शरीर कोई काम नहीं किया, ना किसी मस्जिद से आपने कोई पैसा लिया, ना किसी तकलीफ से आपने किसी तकलीफ को कर देंगे यानी उसका जो है मुआवजा आपने कभी भी नहीं लिया। और ये मैं आपको वाक्य भी बयान कर देता हूँ, जब जो है डॉक्टर मुस्तान तका वाले बैंगलोर से तशरीफ लाए और उनसे कहा कि जो है हमको जो है तकलीफ करवाना है तो आपने फौरन मान दिया और जहन चले गए, क्योंकि वहां पर जो लोग थे मेरे साथ ही एक और जो है दूसरे लोग भी थे कश्मीरी, तो उन्होंने कहा कि जो लोग लेकर आकर नजराना दिए साहेब ने जो है आपके लिए नहीं, आप जो कार में आए उसका हदिया आप बोले नहीं मेरे कमाने का तरीका अलग, मैं मेहनत करके कमाता हूँ मेरा दूसरा है, लेकिन ये मेरा इल्म ये जो है रसूल का इल्म है मैं इसको जो है दूसरों तक बयान करना है। ये मुझ पर कहा गया उमा अलैक इल्म बात मैं आपको बोलकर जा रहा लेकिन पैसे लेने के लिए नहीं आया, अगर मैं प्रोफेशनल मौलवी बनना चाहता तो ऐसे हजारों जो है तकालीफ किया, आप प्रोफेशनल मुहाजिर नहीं किया कहीं जाए जाके जाए पैसे लेके बनने कर ये नहीं बोलो उमा के ऊपर दर्द नहीं करो उनका ये बयान कर हमको भी ऐसा होना चाहिए। यकीनन उलमा ने इजाजत दी है कि भाई अगर जाए आलिम
अगर वो तहरीर को जाएंगे आप क्या अपने जेब से जाएगा, लेकिन मामू की जो है कैफियत दे रहा है उनका जो है, तो वो बोलते थे कि भाई मुझे अल्लाह दूसरी जगह से दे रहा है, मैं इस पे नहीं बोलूं, इस काम से मैं पैसे भी हूं। तो बहरहाल ये जो है बहुत अच्छी महफिल है, मैं अपने बात को यहीं पर खत्म करते हुए और हाल ही
उनका कि लूना के स्टैंड नहीं मारते थे, बच्चे को देख के लूना छोड़ देते थे, ये गाड़ी गिरती है टहलती है मतलब नहीं है, बस उनको जो है मिंबर की तरफ और थोड़ा मस्जिद की तरफ मिंबर की तरफ या मस्जिद की तरफ बस समाज के खड़े करते ये आलम ये पाबंदी थी। एक मरतबा कैसे करो आप नारे तकबीर नारे रिसालत गवाही देंगे आपका खैर भाई और हमारे भाई सदन साहब जो बात मैं कहने जा रहा हूँ। एक साहब आपसे सलाम करते हैं, अकीदा जिसका तजब्जब वाला है मुजब्जब अकीदा है आपसे सलाम करते हैं। आप फरमाते हैं मुस्ताफ़ी रसूल के सलाम का जवाब नहीं, कंप्रोमाइज कभी नहीं किया, ये बता दिया कि सलामती उस पर भेजी जाती है जो मेरे मुस्तफा का वफादार है, जो मेरे मुस्तफा का वफादार है उसका सलाम कबूल नहीं किया जाएगा, उस पर सलाम की भेज नहीं की जाएगी। क्या ये बात सच है? कहा मैं मुसलमान हूं, उस शख्स ने कहा नाम नहीं लेता मैं, उस शख्स ने कहा मैं मुसलमान हूं, आपने फरमाया कि मुसलमान है तो फला फला अकीदा रखने वाले आलिम को तू क्या समझता है बयान कर। उसने कहा मैं उसको बड़ा आलिम समझता, बोला तू उसी को आलिम समझ ले, मेरे सलाम की और तेरे सलाम की जरूरत। मेरे आपको एक बात है, बड़ी शख्सियत बहुत बड़ी शख्सियत जिनके मरीज की तादाद हजारों तक जाती है, लेकिन बात आई कि भाई जो कहीं ना कहीं सरकार की शान में और खलफा राशिदीन की शान में लंतरानी की गई है तो मेरे सामने बड़े स्थान को कहा गया मैं तेरा सलाम दूंगा, अल्लाह तुमको ईमान की तोहफा देगा, ये कहा अल्लाह तुमको ईमान की तोहफा देगा। हजरत इस्लाम सब रोज उनके क्या बात खाने पीने का आए तो हम साथ में कमरों शरीफ गए थे किसी मिठाई की दुकान से तबरकन हम क्या उनको तोहफा भेज, अरे उनकी दुआओं के सत्य में तो हम भूलते पड़ते, हमारे घर में तो बरकत है, हमारे घर में तो खुशियां हैं, हमारे घर में तो ये इत्तफाक है मुहब्बत है, हमारे अंदर तो ये जो है जज्बात है ये सब उन्हीं की निगाहों की वजह से तो उन्हीं की तो हटाने उन्हीं का तो करूँ। आलिम बनना आसान है लेकिन मुरीद होकर जो है अमल करने वाला बनना ये बड़ा मुश्किल है। किताबों से इल्म लिया लेकिन इल्म के अंदर जो इल्म मौजूद होती है, इल्म के अंदर जो इल्म मौजूद होता है, इल्म के अंदर जो तालीम मौजूद होती है वो हजरत की निगाह करम से लिया। हर किताब का पढ़ने वाला आलिम नहीं हो जाता, समझ जा रही, हर किताब का पढ़ने वाला आलिम नहीं हो जाता, किताब में क्या लिखा है उसको समझ कर कबूल करने वाला आलिम होता है और ये पीर की निगाह से इंसान को हासिल होता है। इसलिए अहले सुन्नत व जमात ने ये बात है कि ज़ाहिरी उलूम के साथ साथ बातनी उलूम के लिए लब खामोश हो गए, कोई जवाब न दे सका क्योंकि मुसलमान की दुकान की हमने पाबंदी नहीं की थी। फरमा आइंदा जब आए इस बात का ख्याल रखा, वो दिन है और आज का दिन हजरत फरमा रहे थे कि कभी मैंने हजरत को होटल में चाय पीते नहीं देखा, इस खलीफा ने उस पर अमल किया, उसके बाद कोई नहीं कर सकता मुझे भी कि मैं कभी किसी होटल में बैठ कर चाय पीता। जो हजरत ने सिखाया कि उसकी पाबंदी हमको भी करना जरूरी हो जाता है। ये बात वाज़ह है
हमसे ज्यादा तो ये हजार उन्होंने उनके हयात की जिंदगी में देखा है, हमसे बेहतर हो सकते हैं। उन्होंने जो सुनाया वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, मैंने जो देखा वो शेयर कर रहे हैं। हकीकत ये है हजरात है ना, एक आलिम की मौत एक आलम की मौत, आलिम की मौत। वैसे तो हम रात जानते हैं कि जहां में अहले ईमान सूरत खुर्शीद कीते हैं, जहां में अहले ईमान सूरत खुर्शीद कीते हैं, इधर डूबे उधर निकले, उधर डूबे इधर निकले। अभी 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 इंडिया में दिन है ना, अमेरिका में क्या है वो जरा मैं बता सकता हूँ। क्या साहब उनका बच्चा वहां दो दो मरतबा जाके आए, दो तीन मरतबा, अभी वहां क्या है आए? अभी वहां रात है, इंडिया में दिन, रात और दिन बनते कैसे, रात और दिन बनते कैसे नहीं बोलता है, इतनी तवज्जो नहीं दी जाती है जितना इंतकाल करते ही कलम पर तवज्जो दे दी जाती है। बड़े आराम से उठाया जाता है, तकलीफ ना देना है नहीं है तो उसका कष्ट पे रख दिया जाता है, वो दोबान कितने दिए जाते हैं, खुशबू लगाए जाते हैं, नहलाया जाता है, कभी खुद रगड़ रगड़ के इतना नहीं नहलाया नहाया होगा आदमी जितना कि वो नहीं नकाल के बाद उसे रगड़ रगड़ के नहलाया, सही है। रात में मैंने देखा एक जनाजे में इतना रगड़ रगड़ के नहलाया, फिर उसके बाद उमदा कपड़ा पहनाया जाता है सफेद, फिर उसके बाद सुरमा भी लगाया जाता है, अत्र भी लगाई जाती है, नहीं कहा ना? जो इश्क नबी में मशगूल हुआ, क्या बात है उस मस्ताने की, जो इश्क नबी में मशगूल हुआ क्या बात है उस मस्ताने की, हर काम में सासा हाल फिरा, को शक्ल है तो शक्ल तो रहती माने की, और कुर्ता भी नया चादर भी नहीं, कुर्ता भी नया चादर भी नहीं, क्या धूम मची है जाने, खुशबू में बसे काफूर मले नेमत ये कहां छुप जाता है, खुशबू में बसे काफूर मले नेमत ये कहां छुप जाता है, कुर्ता भी नया चादर भी नहीं, क्या धूम मची है। हमने देखा हजरत का चेहरा, रात के वक्त तकलीम हो रहा है, हजरत का मले तकलीम चल रहा है, चेहरा खोला गया, इतना नूरानी हमारे ये लोग गवाह हैं। मैं सोच रहा था कि क्या आज आसमान का कमर उतर कर कमर के चेहरे में आ गया, वल्लाह बोल रहा हूं भाई, शायद मेरी अकीदत को, लेकिन नहीं नहीं दूसरों से जब पूछा तो सामने नहीं था, नहीं नहीं वहां एक चेहरा ऐसा था कि जिंदगी में इतना चेहरा खूबसूरत नहीं जितना कि आज चेहरा खूबसूरत, मेरे दिल ने कहा उनकी शान है, कौन बयान कर सकता है लफ्जों में जुमलों में, कौन समझ सकता है, इसके बस की बात है। बस अजीदान मिलते इस्लाम में आप लोग हम लोग उनसे जुड़े हुए हैं, उनकी निस्बत है, बड़ी बात है। अभी शहजादा इरशाद फरमा रहे थे हमारे कि करामत जो होती है ना, करामत अपनी शख्सियत को बताने के लिए नहीं होती, करामत खुदा की तौहीद और नबी की रिसालत को समझा कर
मुस्तफा का गुलाम बनाने के लिए और खुदा का बंदा बनाने के लिए जाहिर किया। आपने सुना कि बुजुर्ग हैं, उनके बारगाह में एक नौजवान आया, उन्होंने कहा 30 साल रहे, बाद शिकायत में 3 साल खान पान में रहे, खाए पिए रहे, उठे बैठे हजरत के साथ। एक दिन बोरिया तो बैठे चलते, पूछा बाबा किधर आए थे, किधर जा रहे? अगर मुरीद होने के लिए आए, अच्छा मुरीद होने के लिए आए तो मुरीद क्यों नहीं हुए? आपसे कोई करामत नहीं देखी, आपसे कोई करामत, अच्छा करामत वाले पीर जाए तो मक्खियों से मुरीद हो जाओ, हवा में उड़ती हैं, मछलियों से मुरीद हो जाओ, पानी में तीरती हैं। अब हैरत इस्तेजाब में आकर तो मैं हाथ बांधे खड़े हो गए, अगर क्या तब तू जब यहां आया तो मेरी फजर फजादी थी नहीं, जोहर असर मरने की शान नहीं, कभी कोई फर्ज तरकुआ वाजिब नहीं, सुन्नत नहीं, मेरे बाल बच्चे हैं, कभी मैंने अपने बाल बच्चों के साथ कोई नारेवा सलूक किया नहीं, हमारे मुरीदों के साथ हमारे गुफ्तारों के तार कुछ गलत रहे नहीं, कभी देखा कि तुमने जो है मैं किसी मुरीद की जेब में ललचाई भरी नजरें डाली। आज तो ऐसा ही हो रहा पीर साहब अमीर में जा रहे हैं, मरीद फकीर इतना अच्छा था हमारे हजरत का मुआमला कुछ समझ डाली का नहीं, तो जब कहा कि ऐसा नहीं देखा कि शरीयत के खिलाफ एक इंच भी आपको नहीं देखा, तो कभी पीर किसको बोलते हैं? शहजादे फरमान है इस्तकामत हजार करामत से, हजार करामत से एक इस्तकामत बेहतर है। आपकी जो है हमारे पीर की करामत यही है कि आप शरीयत के बावजूद थे, यही उनकी करामत थी। आप कभी गुस्ताखे रसूल से कोई कंप्रोमाइज नहीं करते थे, यही उनकी करामत थी। आप हलाल और हराम में तमीज फरमाते थे, यही उनकी करामत थी। और मैंने देखा शहजाद लाल मौजूद रहे और हमारे मुहिबाने ग्रामीण इल्म वालों की बड़ी कदर फरमा। आप तशरीफ लाइए किसी भी मजमे में, आप तशरीफ फरमा होते, सदारत फरमाती होते, आप मौजूद होते, कोई हल्का होता वहां मौजूद होते, और मेरी जो है ये कमजोरी कहिए कि अगर बाद में मैं आ जाता बाद में और किनारे बैठना चाहता तो हजरत लोगों को हटा देते और हटा के मुझे जो है मेरे पास अपने पास मुझे जब भी मुझे बिठाते फख्र होता था और मुझे एक रिवायत याद अपने बाजू बिठाया करते थे। लोग इतराज करिए तो कम उम्र है, आप क्यों इनको जब अपने बाजू बिठाते हैं, के बाद सहाबा भी हैं उनको बाजू बिठाइए, तो आप फरमाते हैं मैंने इनको रसूलुल्लाह को अपने पहलू में बिठाते देखा, इल्म नहीं दिया। तो सबसे बड़ी करामत यह थी कि आप आका की और खुलफाए राशिदीन की उस तरीके सुन्नत पर अमल फरमाए। बस यही है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे पीर के दर्जात बुलंद फरमाए, दर्जात बुलंद फरमाए, उनके मकाम बुलंद फरमाए। अभी आपने सुना कि भाई जो है जिस्म अपनी जगह में, मैं तो कहता हूं कि जिस्म भी बुजुर्गों के फना नहीं होते, वो तो हमारे आपके जिस्म होते हैं, वो अलग बात होती है, लेकिन जो अल्लाह वाले होते हैं जिनको अल्लाह ने अपना वली बनाया है, क्या फरमाता है पुराने मजीद में जिसकी मैंने तिलावत की, उलाही का कटबा फी कुलूबिहिम ईमान, ये वो लोग हैं जिनके दिलों में अल्लाह ईमान को नष्ट कर देता है। हमारे पास ईमान आता है, उनके पास दिल में ईमान को नष्ट कर दिया जाता, कुलजा कर दिया जाता, और फिर जिनके सीने में अल्लाह का नाम नक्श हो, रसूल अल्लाह का नाम नक्श हो, ईमान नक्श हो, उसके जिस्म को कोई जमीन की मिट्टी नुकसान पहुंचा सके मुमकिन नहीं। आम लोगों के जिस्म की बात है,
हमारे अमालियों की बुनियाद पर इस्लामिया हमारे जिस्म को नुकसान पहुंचता होगा, लेकिन अल्लाह वालों के जिस्म को कोई नुकसान नहीं पहुंचता। बार बार रहेगी उनकी रूहानी साया, कल भी था आज भी है, पर जब तक हम जिंदा हैं और हम नहीं भी रहेंगे, उस दुनिया में जाएंगे, तब तक उनकी निस्बत से उनका रूहानी साया हमारे सर पर था, है और रहेगा इंशाल्लाह तबारक। ये चंद कलिमात थे, मैं उम्मीद करता हूँ आपको जो है पसंद आया होगा। बुजुर्ग याद रखो कि सिर्फ जमातों को देखकर, तादाद को देखकर, अफराद की कसरत को देखकर आप किसी का दामन मत थाम लो कि इनके इतने मुरीद हैं हम भी मुरीद हो जाए। मशवरा, इनके इतने मुरीद हैं हम भी मुरीद हो जाए। जब देखना ये देखना सुन्नत नबी का पाबंद है, इबादत खुदा बंदी पर अमल का। या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, या रसूल अल्लाह सलावतुल्लाह अलैका, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम। या रसूल सलाम।
गुलामा ने गौसे आजम को भी इस महफिल में बुलाकर जो है गुलामी के सबूत देने का मौका इनायत फरमाया। हम उनकी उम्र की तरह से दुआ करते हैं उनके वालिद मुहतरम ने अल्लाह ताला उनको सेहत कुल्ली शिफाए कामिला अता नसीब अता फरमाए जो दुआ फरमा रहे थे। और हम लोगों के लिए मेरी जिम्मेदारी हमारी हम सब की जिम्मेदारी बनती है कि उनके हक में हम दुआ करें कि आज जिस शख्सियत की महफिल सजाई गई है उनके नस्बत से उनको सेहत कुल्ली शिफाए कामिला अता नसीब अता फरमाए, उनके फर्जंद को उनके फर्जंद की उम्र में बरकत अता फरमाए, इल्म में बरकत अता फरमाए, आमदनी जरिया आमदनी और कमाई में बरकत अता फरमाए। और सैयद कुदरतुल्लाह आज जो सजाई गई है अल्लाह जिनके अल्लाह मौलाना अल्लाह अमर मीर साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह की याद में मौला सजाई गई है अल्लाह हजरत के मरातिब को बुलंद फरमा अल्लाह उनका जो जिक्र खैर किया गया है अल्लाह उनके दराजात को बुलंद फरमा ऐ मेरे मौला ऐ परवरदिगार आलम हजरत के फैजान को हम तमाम पर जारी उसारी फरमा हजरत के फैजान को हमारी जिंदगी पे जारी उसारी फरमा अल्लाह हर वो बला आफात से मुसीबतों से महफूज फरमा अल्लाह हजरत के मुकाम मर्तबे को बुलंद फरमा अल्लाह मुकाम मर्तबे को बुलंद फरमा अल्लाह हजरत के खुलफा मुरीदीन मुतकदीन अल्लाह उनके साथ अदगार जितने भी लोग इस महफिल में शरीक हैं यार अल्लाह हम सब की हाजिरी कबूल फरमा सब की हाजिरी कबूल फरमा हजरत के फैजान से सब की जिंदगियों को मालामाल फरमा सब की जिंदगियों को मालामाल फरमा मौला हजरत के साहबजादगान को उम्र दराज फरमा अल्लाह हजरत के घराने को सलामत रख अल्लाह हजरत के घराने को सलामत रख वहां रहमतों पर नुज़ूल फरमा बरकतों पर नुज़ूल फरमा अल्लाह प्यारे मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी शफाअत खास अता फरमा शफाअत खास अता फरमा दर्जों को बुलंद फरमा दर्जों को बुलंद फरमा मौला हजरत ने अपनी जिंदगी में ऐ परवरदिगार आलम ऐ अल्लाह एक एक लम्हा अल्लाह तेरे और तेरे महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्जी के मुताबिक जिंदगी को उन्होंने गुजारा ऐ अल्लाह यकीनन ऐ अल्लाह हमारे लिए बात ऐ अल्लाह उनका गुजरना हमारी जिंदगी के लिए बहुत ही ऐ अल्लाह तकलीफ दे बात हुई है ऐ अल्लाह एक आलिम का दुनिया से गुजरना आलम का गुजरना है ऐ अल्लाह ऐ परवरदिगार सबको उनके फरिश्ते पर बात करना हजरत के साहबजादगण की उम्र दराज करना उनके उम्र दराज करना ऐ अल्लाह उनके उनके ऐ अल्लाह घर के तमाम अफराद खानदान को सलामत रख ऐ अल्लाह ये फैज को हम जब तक जिंदा हैं रख हमारे जाने के बाद भी इस फैज को जारी और सारी रख ऐ अल्लाह जिन्होंने इस महफिल को सजाया है अल्लाह इसकी बरकतों से उनको मालामाल फरमा रहमतों से मालामाल फरमा इन अल्लाह मलाइकातुहु यसल्लुना अला नबी या अय्युहल लदीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लम तस्लीमा सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन
के साथ बैठेंगे। रहमतुल्लाहि व बरकातुहु मुहतरम नाज़रीन किराम, तंज़ीम आशिक़ाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महमूद नगर हसन नगर हैदराबाद की जानिब से आज बरोज़ एतवार बाद नमाज़ ज़ुहर जामा मस्जिद नूरानी महमूद नगर हसन नगर में नियाज़ शरीफ महमूद सुबहानी पीरानी पीर ग़ौस आज़म दस्तगीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और जलसा खराज अक़ीदत फ़क़ीहुल इस्लाम हज़रतुल अल्लामा मौलाना मुफ्ती डॉक्टर सैयद शाह क़मर पीर क़ादरी शुत्तारी अशरफ़ी अल यमनी साहब क़िबला रहमतुल्लाहि ताला अलैह साबिक़ प्रिंसिपल इस्लामिया अरबी डिग्री कॉलेज करनूल और सरपरस्त आला तंजीमी आशिक़ाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खराज अक़ीदत पेश करने के लिए मुनक़िद किया गया था, जिसमें हज़रत क़िबला के दोनों साहबजादगान और शहजादगान बिलखसूस हज़रत मौलाना सैयद शाह मोहम्मद वजीहुद्दीन क़ादरी मुकर्रम पाशा साहब क़िबला, हज़रत मौलाना सैयद शाह लतीफ़ मुईहुद्दीन क़ादरी मुबशिर पाशा साहब क़िबला ने शिरकत फरमाई। मेहमान खुसूसी की हैसियत से खलीफ़े हज़रत क़मर बिन क़ादरी अलैहिर्रहमा ख़तीब अहले सुन्नत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद नईमुद्दीन नईमी साहब क़िबला ने इस जलसे से हज़रत क़िबला की बारगाह में खराज अक़ीदत पेश किया और हज़रत क़िबला के हयात व ख़िदमात पर तफ़सीली तौर पर रोशनी डाली। अलावा अज़ीम हज़रत क़िबला के हमशीरज़ादा हज़रत मौलाना प्रोफेसर सैयद शाह डॉक्टर जमालुल्लाह हुसैनी बुखारी साहब क़िबला वाइस प्रिंसिपल निज़ामिया तिब्बी कॉलेज चारमीनार हैदराबाद ने ख़ास तौर पर हज़रत क़िबला के मामूलात और आपकी तरबियत के अंदाज़ पर आपके अमल से मुतालिक आपके इल्म से मुतालिक माशाअल्लाह से तफसीली तौर पर सामईन को शुरका को वाकिफ़ करवाया। अलावाज़ी प्रोफेसर डॉक्टर सैयद अब्दुर्रब आदम क़ादरी नक्शबंदी क़ादरी साहब प्रोफेसर लुकमान यूनानी मेडिकल कॉलेज बीजापुर ने भी खिताब किया। मौलाना हाफिज़ क़ारी मोहम्मद नदीम रब्बानी क़ादरी कामिल जामे निज़ामिया ने पीरान पीर ग़ौस आज़म दस्तगीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सवान हयात पर खिताब किया। सामईन की कसीर तादाद शरीक रही। हज़रत क़िबला के खानवादे के मुख्तलिफ
शख्सियात ने इसमें शिरकत फरमाई। जामा मस्जिद नूरानी के मुसल्लियों की बड़ी तादाद और अवाम नास ने इसमें कसीर तादाद पर शिरकत फरमाई है। और निगरानी जलसा मौलाना हाफिज़ बुखारी, सैयद शाह रफ़ीक़ुल्लाह हुसैनी बुखारी, नक्शबंदी कादरी साहब क़िबला, सरपरस्त तंजीम आशिक़ान मुस्तफ़ा की ख़ुसूसी दुआ पर इजलास इख्तिताम अमल में आया, और जिसमें हमारे मेहमानों में सैयद शाह क़ुदरतुल्लाह कादरी साहब क़िबला करनूल से ख़ास तौर पर तशरीफ़ लाए। इस प्रोग्राम को उन्होंने कवर किया, और तमाम शुरका के लिए, तमाम समईन के लिए, चूँकि नियाज़ शरीफ करने पीर का अहतमाम था तो तमाम हाज़रीन के लिए तनावल ताम का इंतज़ाम किया। अवामुन नास ने इससे भी इस्तेफादा करते हुए वो यहाँ से रुख्सत हुए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।